बच्चों में खांसी की 3 बुनियादी वजूहात हैं। नंबर 1 वायरल इन्फेक्शन। मोस्टली बच्चों में वायरल इन्फेक्शन की वजह से खांसी होती है। नंबर 2 छाती की एलर्जीज़ या जिसको बड़े बच्चों में अस्थमा या एस्थमेटिक एलर्जीज़ भी कहते हैं, ये भी एक खांसी की वजह है। नंबर 3 एसिड रिफ्लक्स या एसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, जिसकी वजह से बार-बार बच्चों में मतली होती है या बार-बार वॉमिटिंग्स होती है। इस वजह से भी बच्चों में खांसी का मसला हो जाता है। अपने बच्चों को खांसी के इन मामला से बचाना चाहते हैं तो मार्केट में आईवी लीफ ड्रॉप्स के नाम से बहुत से ड्रॉप्स अवेलेबल हैं, जिसको आप अपने डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक बच्चों में इस्तेमाल करें तो चंद रोज़ के इस्तेमाल से आपके बच्चों का खांसी का जो मसला है वो काफ़ी हद तक बेहतर हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर लें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। अल्लाह हाफ़िज़।